अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो गाइस, आज हमने सुबह सुबह इन सबको दाना डाल दिया है। देखो माशाल्लाह से ये चारों दाना खा के बैठ भी गए हैं। और ये येलो फीमेल अभी दाना खा रही है। और पानी भी चेंज कर दिया। पानी जो है बिल्कुल फ्रेश होता है, पंप वाला ना, वो वाला पानी देते हैं, क्योंकि अगर ये रात वाला ठंडा पानी पी लें तो फिर बीमार हो जाते हैं। और बीमार होने से ये एक्सपायर भी हो सकते हैं। तो गाइस ये देखो, ये बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये पेस्टल इनो और अल्बिनो रेड आइज का पेयर है। माशाल्लाह ये काफ़ी एक्सपेंसिव पेयर है, लेकिन इन्होंने अभी तक कोई एग नहीं दिया। इन्होंने सिर्फ वो बनाने शुरू किए हैं। और इस साइड वाला जो हमारा लेटिनो का पेयर है, इसमें एक ब्लैक आइज मेल और रेड आइज फीमेल है। इन्होंने एग दे दिए हैं, लेकिन इन वालों ने एग नहीं दिए। ये अभी तक वैसे ही हैं, लेकिन ये डर की वजह से इसके अंदर बैठे होते हैं। एग्स इन्होंने नहीं दिए। ये दाना खाने के लिए भी काफ़ी देर बाद बाहर आएंगे।